Welcome, young chums. I'm your trainer Pooja. Today, I will teach you the new chapter of our book, Grammar Glitter Odyssey of Grade 5 by Brain Road. It's a product of Amit Publishing House. So, friends, today I will teach you the chapter number 15 of our book. The name of the chapter is Continuous Tense. Continuous Tense, jo continuous mein ho raha hai, chahe phir wo past ho ya present ho ya future. Present continuous tense. The doctor is treating his patient. The doctor is treating his patient. यहाँ पे आप देख रहे हैं इस आपको और प्लस आई एनजी एड करा है. सो प्रेजेंट है यहाँ पे इस एमआर आ जाएगा. मधु एंड नित्या आर फिनिशिंग देयर वर्क. आर आ जाएगा क्योंकि दोनों के बारे में बात हो रही है. आई एम राइटिंग अ स्टोरी, हमने पढ़ा भी है इसके बारे में. तो सीधा जाते हैं यहाँ पे. अगर अफर्मेटिव है आपका सब्जेक्ट के साथ इस एमआर आएगा प्लस आपका फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी आई एनजी. अगर आपका नेगेटिव है तो सब्जेक्ट आएगा इस एमआर प्लस नॉट फर्स्ट फॉर्म और आई एनजी. इंटरोगेटिव है तो इस एमआर पहले आ जाएगा फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्क और आई एनजी. चलिए आ जाते हैं सीधा इसके टास्क पे, इसकी एक्सरसाइज पे. Read the sentence in the different tenses and change them into present continuous tense. He goes to play in the park. He going to play in the park. He is going to play in the park. वो पार्क में खेलेगा. He is going to play in the park. I ate a cheeseburger. I am eating a cheeseburger. COVID affects our lungs. COVID is affecting our lungs. Is affecting. Ram walks to school. Ram is walking to school. The Mason was building his tower. The Mason is building this tower. The Prime Minister will visit the school. The Prime Minister is visiting the school. तो ऐसे ही आपको चेंज करना है. अब पास है तो was verb आ जाएगा. Roots verb same रहेंगे. Subject लेंगे. Was verb आ जाएगा. First form of verb रहेगी. और ing आ जाएगी. यहाँ पे exam की जगह was verb आ जाएगा. Past की बात हो रही है. Affirmative है तो negative है तो आपका subject रहेगा. Was verb आ जाएगा. Verb का first form ing add कर देंगे. Plus आपका not आ जाता है क्योंकि ये negative है. Interrogative है तो was verb पहले आएगा. Subject plus first form of verb आ जाएगा. ing add कर देंगे. The children were playing. क्या आ जाएगा? Children were playing hide and seek in the park. यहाँ पे आ जाएगा. The children were playing. ing आ जाएगा. सब्जेक्ट है, वर आ जाएगा, आपका वर्ब के साथ आईएनजी जुड़ जाएगा और कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा. दे वर गोइंग टू द मूवीज. दे वर गोइंग, आईएनजी आ जाएगा. आई एम, आई वॉज रीडिंग द बुक यू गेव मी ऑन माय बर्थडे. आई वॉज रीडिंग. विनी वॉज स्टिचिंग हर न्यू ड्रेस. विनी वॉज स्टिचिंग हर न्यू ड्रेस. द डॉग्स वर बार्किंग ऑल नाइट. Ron was cleaning his room. Ron आ जाएगा, subject आ गया, आपका उसके साथ subject आ जाएगा, verb आ जाएगा, आपकी was या verb subject was, then आपका verb के साथ ing add हो जाएगा, उसके बाद आपका compliment आएगा. It was getting darker. The garden was gardener. The gardener, sorry, was watching the lawn. The army were going to Ladakh. My sister was riding a Royal Enfield yesterday. तो ऐसे आपको ये fill करने हैं. Future continuous tense. अब आ जाते हैं future continuous tense पे. Read these sentences. The guest will be. यहाँ पे was verb की जगह आ जाता है will be और सारे rule same है. पढ़ चलते हैं. Will be आएगा या shall be आ जाएगा. Subject आ जाएगा plus will be या फिर shall be plus आपका first form आ जाएगी उसके साथ ing compliment. Write the correct form of future continuous tense of the verb in the bracket. I dash I will watching a movie this Sunday. I सबसे पहले क्या आ जाएगा? Will आ जाएगा. फिर watch की जगह क्या आ जाएगा? Watching. I will watching a movie this Sunday. I will be watching a movie this Sunday. He dash he is not attending. ही के साथ क्या आ जाएगा? ही इज नहीं आएगा, सॉरी, साथ आएगा. ही विल नॉट अटेंडिंग द पार्टी ड्यू टू हिज बिजी शेड्यूल. वो नहीं कर पाएगा अपने बिजी शेड्यूल की वजह से. व्हाट विल यू डूइंग एट 8 पीएम टुनाइट? व्हाट विल बी यू डूइंग एट 8 पीएम टुनाइट? आई विल रीड माय फेवरेट नॉवल एट 10 पीएम. विल रीड का आपका रीड रहेगा. दे विल हैव डिनर व्हेन यू अराइव. दे विल हैव डिनर व्हेन यू अराइव. दे विल प्लेइंग चेस टुनाइट. दे विल प्लेइंग चेस टुनाइट. तो यहां पे क्या आ जाएगा? He will wait for you in the park. He will waiting for you in the park. Provocation. Fill in the blanks with an appropriate continuous tense. I am reading. I am reading an interesting novel. Now I am reading. मैं यहाँ पे क्या आ जाएगा? I am reading. She is staying with her parents. She is staying. This time tomorrow we will celebrating Raj's birthday. We will be celebrating. Celebrate की जगह celebrating आ जाएगा. The child waiting was waiting for his parents. इंतजार कर रहा है. I am getting ready when she came. I will get ready when she came. He is leaving in the afternoon. वो जा रही है. He is leaving the जा रहा है. Sorry, he is leaving the afternoon. The child. Was the child is sleeping soundly. तो क्या कर रहा है? बच्चा आराम से सो रहा है. I am reading when I अब देख पढ़ते हैं. I dash when the lights went out. I will read when the lights went out. मैं पढ़ूंगी जब lights क्या हो जाएंगी? आ जाएगी. Went out. The boys dash playing in the park when it start raining. The boys were playing in the park. वो पार्क में खेल रहे थे जब बारिश आने लगी. We go to Mexico next month. We will go to Mexico next summer. तो हमको बहुत ध्यान से पढ़ना होता है. कभी कभी हमसे ही मिस्टेक हो जाती है कि कौन सा सेंटेंस है और कौन सा टेंस आपको इसमें लगाना है. लेटर राइटिंग रीट्रेक. अ लेटर इज यूज टू कम्युनिकेट विद समवन एल्स. देयर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ लेटर. दो तरह के लेटर हमारे होते हैं. पहला आता है आपका फॉर्मल लेटर और दूसरा आता है आपका इनफॉर्मल लेटर. फॉर्मल लेटर होता है जब हम अपने एक जो है कलीग्स के साथ, अपने बॉस के साथ, अपने एम्प्लॉई के साथ, अपने टीचर के साथ, अपने प्रिंसिपल के साथ एक फॉर्मली हमें कुछ क्या कहते हैं अप्लाई करना है किसी चीज के लिए, किसी का वो आपको बताना है, तो दैट इज कॉल्ड फॉर्मल लेटर. सबसे पहले इसमें इनफॉर्मल लेटर दिया गया है. तो इनफॉर्मल लेटर होता है जब अपने फ्रेंड्स को दे देते हैं, अपने दोस्तों को दे देते हैं, अपने रिश्तेदारों को दे देते हैं, वो इनफॉर्मल कहलाता है. अ लेटर व्हिच इज रिटन टू फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स इज कॉल्ड इनफॉर्मल लेटर. द मेन पार्ट्स ऑफ इनफॉर्मल लेटर्स आर. नाउ रीड दिस सैंपल एज एन इनफॉर्मल लेटर. सबसे पहले राइट अ लेटर टू फ्रेंड इनवाइटिंग हिम टू कम टू देयर प्लेस. हम एक लेटर लिख रहे हैं उसको इनवाइट करें कि आप हमारे घर पे आइए. आपने सबसे पहले उनका एड्रेस लिखा जहां आप जो भेज रहा है उसने लिखा अपना एड्रेस सेंडर्स एड्रेस. देन डेट कौन सी डेट को आप भेजेंगे. उसके बाद आता है सैल्यूटेशन. जैसे हम किसी को क्या करते हैं ग्रीट करते हैं डियर गीतांजलि. उसके बाद आती है लेटर की बॉडी की आप क्या सब्जेक्ट मैटर लिखना चाहते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं और लेटर क्यों लिख रहे हैं.
तो यहाँ पे इन्होंने लिखा है आपका, इट्स बीन अ वाइल सिंस आई हैव हर्ड फ्रॉम यू, वेयर यू हैव बीन, आप कैसी हैं, आप कहाँ हैं, आई होप दिस लेटर फाइंड्स यू बेस्ट ऑफ आवर हेल्थ, मुझे होप है कि आप अच्छी होंगी, स्वस्थ होंगी, एज समर्स आर अप्रोचिंग, जैसे कि गर्मियां आ रही हैं, आई वाज थिंकिंग इफ यू कुड स्पेंड द समर ब्रेक टुगेदर एट माय प्लेस इन पुणे, मैं चाहती हूँ कि तुम आओ मेरे घर पुणे और हम साथ में मिलकर गर्मियों की छुट्टियां बिताएं। तो ऐसे ही इन्होंने पूरा लिखा, उसके बाद उन्होंने कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करा एक हमारा, योर लविंगली, ठीक है, तो अपना नाम वहां पे देंगे। तो यहाँ पे क्या होता है कि ऐसे ही हम लिखते हैं एक लेटर को, सेंडर मतलब जिसको हम भेज रहे हैं उसका एड्रेस लिखे, ताकि वहां तक आज कैसे पहुंचेगा जो भेज रहा है, सॉरी, वो अपना एड्रेस लिखेगा, ये हमारा एड्रेस है, ये हमने डेट को लिखा, इसको हम लिख रहे हैं, और नीचे अपना नाम और सिग्नेचर करेंगे। तो ऐसे हम इनफॉर्मल लेटर लिखते हैं, बहुत सारे कुछ इसके रूल्स रेगुलेशंस नहीं होते हैं। कीपिंग द फॉर्मेट ऑफ इनफॉर्मल लेटर इन माइंड, राइट द दीज लेटर्स, आप इसको लिख के देखेंगे, कुछ इनफॉर्मल लेटर्स के क्वेश्चन है आपके लिए। उसके बाद है फॉर्मल लेटर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है सारे ऑफिसेज में, सब चीजों में मेल के थ्रू हम इस लेटर पर बात करते हैं। राइट अ लेटर टू द प्रिंसिपल ऑफ योर स्कूल रिक्वेस्टिंग लीव टू अटेंड वेडिंग इन द फैमिली, आपको जो है जाना है एक फैमिली वेडिंग में, तो उसके लिए आपको प्रिंसिपल को लेटर लिखना है। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे, जो लिख रहा है अपना एड्रेस को लिखेगा, S163 सर्वपल्ली रोड चेन्नई 60007। डेट किस डेट को लिख रहे हैं, उसके बाद रिसीवर्स एड्रेस किसको लिख रहे हैं, आप किसको एड्रेस कर रहे हैं उस लेटर को, तो यहाँ पे हमने लिखा है प्रिंसिपल को। उसके बाद आपका सब्जेक्ट आता है कि किस लिए आपका वो लेटर लिखा जा रहा है, क्या काम है, किस चीज के लिए आप लिख रहे हैं, सब्जेक्ट मैटर, जैसे यहाँ पर रिक्वेस्ट ऑफ लीव है, फिर कभी कभी आपका क्या होता है कि इंक्रीमेंट के लिए लिख रहे हैं, कभी कभी रिजिग्नेशन के लिए लिख रहे हैं, सब यहाँ आ जाए। फिर आपका आ जाता है सेलिब्रेशन, उसके बाद आ जाता है आपका सेल्यूटेशन, आ जाता है उसके बाद आता है बॉडी, क्यों लिख रहे हैं, राघव मिश्रा स्टूडेंट ऑफ क्लास 5 सेक्शन बी, आई हैव टू अटेंड वेडिंग इन योर माय फैमिली ऑन 20, सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट टू ग्रांट मी लीव, उन्होंने बोला कि मुझे शादी में जाना है, तो आप लीव दे, उसके नीचे आप लिखते हैं योर सिंसियरली, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, और अपने सिग्नेचर आप देंगे। तो ऐसे ही आप इनफॉर्मल लेटर लिखेंगे। प्रोवोकेशन, नाउ राइट दोस फॉर्मल लेटर्स इन योर नोटबुक, ये कुछ आपको क्वेश्चन देंगे जो आपको लिखने हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।